Hello friends, this is Dr. Ravindra from Touch Bliss, your wellness coach, going to guide you today on snoring. Yes, खराटे जो प्रॉब्लम है, सांस में अटकना, जो रात को सोने के टाइम हमें खराटे आते हैं जिसके कारण कि हमारी नींद जो है वो ठीक सही से नहीं हो पाती। हम आसपास वालों को तो डिस्टर्ब करते हैं, खुद की भी हमारे पूरी तरह बॉडी एंड माइंड को रेस्ट नहीं मिलता। कहने को कहते हैं हमने घंटे पूरे किए नींद के, लेकिन बॉडी एंड माइंड प्रॉपरली रेस्ट नहीं कर पाते। स्नोरिंग जो मेन कारण है स्नोरिंग का, इसके कारणों को अगर हम हैंडल करें और उन कारणों को दूर करें तो हम स्नोरिंग की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। आजकल ऑफ कोर्स मार्केट में कई तरह के इंस्ट्रूमेंट्स भी आ गए हैं जिनको लगाने से आपकी स्नोरिंग की प्रॉब्लम सॉल्व होती है, लेकिन एट द सेम टाइम देयर आर फ्यू नेचुरल थिंग्स व्हिच कैन रियली हेल्प यू टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम। डीएनएस नेजल सेप्टम डेविएटेड होता है, पॉलिप होता है, ऑब्स्ट्रक्टेड पैसेजेस होते हैं, क्रॉनिक कोल्ड एंड कफ होता है, साइनसाइटिस जो प्रॉब्लम है, ब्लॉक्ड साइनसेस ये कारण है, एक्स्ट्रा फैट ऑन द बॉडी, थ्रोट के आसपास ज़्यादा फैट होता है, और हमको रात को लेट नाइट खाना खाने की आदत है, हमारा इंडाइजेशन रहता है, पेट पूरी तरह से हमारा कॉन्स्टिपेशन में रहता है, पूरी तरह से साफ नहीं होता है, अपच रहता है, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स रहती हैं, हमारे को अल्कोहल और स्मोकिंग की बहुत ज़्यादा आदत है। ये सारे फैक्टर्स हमारे को कॉज करते हैं स्नोरिंग प्रॉब्लम। तो इन रूट कॉजेज़ को दूर करना है, यानी कि अवॉइड स्मोकिंग, अवॉइड मच ड्रिंकिंग एंड कम ट्राई टू ब्रिंग योर बॉडी एट अ नॉर्मल वेट। अगर हम जितना हमारा बॉडी वेट है उसको 10 kg भी रिड्यूस करते हैं तो इस तरह की प्रॉब्लम को हम सॉल्व करते हैं। और वेट लूज़ करने के लिए आप योगा करिए, आप ब्रीदिंग पैटर्न्स करिए, कपालभाति करिए, और ऑफ कोर्स अपनी डाइट को मैनेज करिए। लेट नाइट फूड्स जो हैवी लेते हैं तो वो भी हमारे को स्नोरिंग कॉज करते हैं। और एक जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड्स, अगर हमारा जो माइंड है उसकी स्टेट जो होती है वो ब्रीदिंग पे इफेक्ट है। जैसे आप घबरा रहे होते हैं तो आपका हार्ट रेट बढ़ जाता है, कोई प्रॉब्लम वाली सिचुएशन से हार्ट रेट बढ़ता है। सिमिलरली इट अफेक्ट्स योर ब्रीदिंग। सिमिलरली इफ़ यू एट बेड टाइम इफ़ यू वॉच, अगर आपको आदत है रात को कुछ ऐसे सीरियल्स या ऐसी चीज़ें देखने की जो हॉरर क्रिएट कर रही हैं, जो टेंशन क्रिएट कर रही हैं, मेड बी वेब सीरीज और व्हाट्सएवर जो आप रात को देखते हैं, सोने के समय अगर आप वो देखते हैं तो भी आपकी स्नोरिंग की प्रॉब्लम बन सकती है और आपकी नींद में जो है खलल हो सकता है। तो ज़रूरी है कि रात का 1 घंटा सोने से पहले आप कुछ भी ऐसा ना देखिए, ना सुनिए, ना बोलिए और ना उसको ऑब्जर्व करिए, क्योंकि ये आपको ट्रबल कर सकता है। जस्ट छोटे छोटे चेंजेस करने से लाइफ में आपको बहुत जल्दी इन प्रॉब्लम से इजाद मिल सकता है जिनसे हम लोग कब कई सालों से जूझ रहे होते हैं। और इनफैक्ट यू नो दिस प्रॉब्लम, द प्रॉब्लम ऑफ कराटे स्नोरिंग एक्चुअली क्रिएट्स समटाइम्स प्रॉब्लम्स इन द फैमिली लाइफ ऑल्सो। सो व्हाई नॉट हैंडलिंग इट। इसके बाद जैसे स्टीम इनहेलेशन जो हमारे नेचुरोपैथिक तरीका है, बहुत ही बढ़िया तरीका है स्टीम इनहेलेशन। आपको रेगुलर स्टीम लेनी है, और स्टीम लेने के लिए अगर आप स्पेशल एफर्ट नहीं करना चाहते तो हियर आई गिव यू वेरी लवली एंड वेरी यूजफुल आइडिया। आपको कमरे में एक हीटर के ऊपर स्टीम क्रिएट करती हैं, किसी भी बर्तन में रख के यूकेलिप्टस के पत्ते या यूकेलिप्टस का ऑयल, अगर सफेदे के पत्ते नहीं मिल रहे हैं तो ऑयल की कुछ ड्रॉप्स डाल के आप कमरे में 1-1.5 घंटे के लिए स्टीम बनने दीजिए। अब स्टीम से वो वेपर हवा में क्रिएट हो जाएगा, तो रात को आपका जो ब्रीदिंग पैटर्न है वो रिलीव रहेगा, ईजी रहेगा। दिस इज़ वेरी सिंपल एंड वेरी वेरी टाइम टेस्टेड फॉर्मूला। आप कमरे में ये स्टीम क्रिएट करिए तो ब्रीदिंग आपकी अच्छी और नॉर्मल हो जाएगी। इसके अलावा अगर हम यौगिक आसन की बात करते हैं तो सिंहासन, गौमुख आसन, भुजंगासन, ये वंडरफुली काम करते हैं, क्योंकि हमने वो सब करना है जिससे हमारी नोज़ और ये पैसेजेस क्लीन हो, चेस्ट कैपेसिटी बढ़े, और शंख बजाना, बिगुल बजाना, बांसुरी बजाना, ये भी बहुत हेल्प करता है। एक और जो टिप मैं आपको दूंगी वो आपको बहुत काम आएगा। अगर आप चेक करें आपकी कौन सी नासिका चल रही है, अगर आप देखते हैं आपकी राइट नासिका चल रही है तो राइट नासिका को बंद करके लेफ्ट नासिका को चलने का मौका दीजिए। तो थोड़ी देर में क्या होगा, वो जो रिदम है हमारा लेफ्ट टू राइट, राइट टू लेफ्ट, वो जो इम्बैलेंस हो रहा है और उस इम्बैलेंस करके भी कई बार खराटों की प्रॉब्लम बन रही है, वो ठीक हो जाएगी। सो जस्ट हैव टू क्लोज द पॉइंट विच इज़ द साइड विच इज़ वर्किंग एंड लेट द अदर साइड start working. So then there will be a proper balance between left and right. So this is a very simple way of managing the snoring problem. एक्सरसाइज रेगुलर करिए, वेट को कम करिए, खाने का ध्यान रखिए कि सोने के समय आपको भारी भोजन बिल्कुल नहीं खाना है। अगर कब्जे की प्रॉब्लम रहती है तो मड पैक्स के द्वारा या नेचुरल जैसे फाइबर को बढ़ा के आप अपनी कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम को सॉल्व करिए, क्योंकि ये भी एक बहुत बड़ा कारण होता है आपकी जो
डाइजेशन की व्यवस्था को डिस्टर्ब कर देगा। सो ये सब चीज़ें हैं जिसके द्वारा आप ठीक हो सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप ऑब्जर्व करेंगे छोटे छोटे एफर्ट्स आपकी लाइफ के अंदर इतने पॉजिटिव चेंजेस ला सकते हैं, देन वाई अडॉप्टिंग हैवी मेडिसिन फॉर दिस स्मॉल थिंग्स। सो इनफैक्ट आप वो लोग जो रात को सोने के टाइम गोलियां खाते हैं, सोने की गोली लेते हैं, सेडेटिव्स लेते हैं, ये सब भी कारण बनते हैं रात को खलल होने का नींद में और आपके जो है ब्रीदिंग डिस्टर्ब होने का। दैट इज़ यू हैव अ प्रॉब्लम ऑफ snoring. So this is Dr. Ravinder from Tattvbliss, always there to guide you on your physical, mental and spiritual growth and problems whatsoever you face in your life, your family, relationship issues. So do contact me for any of your problems and always willing to take your questions. This is Dr. Ravinder. Thank you so much. Thank you. Stay healthy, stay without have a good sleep without snoring. खराटा से बिना अच्छी नींद लीजिए। जो भी क्वेश्चन है आप मुझसे पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच।